Hello friends, myself Ajay Patel and I am part of Panasonic family। तो आज हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं Panasonic के फ्रस्ट फ्री BZ सीरीज़ के बारे में। तो Panasonic का फर्स्ट फ्री BZ सीरीज़ जो है वो हमारे 270 लीटर की कैपेसिटी से स्टार्ट हो जाता है। हम इसके फीचर्स और फंक्शंस की बात कर रहे हैं तो इसका पहला फंक्शन इकोनॉमी टेक्नोलॉजी। इकोनॉमी टेक्नोलॉजी जो है ये Panasonic की पेटेंट टेक्नोलॉजी है। और इसका हमें बेनिफिट क्या है, इसके अंदर हमको कंपनी 4 तरीके के सेंसर्स देती है, जिसमें पहला हमारा डोर सेंसर आता है, दूसरा हमारा रूम टेम्परेचर सेंसर आता है, तीसरा हमारा लाइट टेम्परेचर सेंसर आता है और चौथा जो है वो हमारा इंटरनल टेम्परेचर सेंसर आता है। इन चारों सेंसर्स की मदद से हमारा जो फ्रिज है वो ऑटोमेटिकली कन्वर्ट होता है, हमको कन्वर्ट करने की ज़रूरत नहीं है। सबसे अच्छी बात यह है कि जब हम फ्रिज को परचेज़ करते हैं तो स्टार्टिंग के 21 दिन ये जो फ्रिज है वो हमारे डेली रूटीन को सेंस करता है और उसके अकॉर्डिंग फ्रिज ऑटोमेटिकली कन्वर्ट होता है। नेक्स्ट हम बात करें इसके एजी क्लीन फ़िल्टर की। एजी क्लीन फ़िल्टर इसके अंदर जो दिया हुआ है एक्चुअली वो एक सिल्वर फ़िल्टर है। जब हम इसके अंदर वेजिटेबल स्टोर करते हैं, हम दही स्टोर कर रहे हैं, तो इसमें क्या है, स्मेल जो आती है वो मिक्सअप हो जाती है और जब ये स्मेल सिल्वर आयन से टकराती है तो वो उसको डीएक्टिवेट कर देता है और हमारी फ्रिज को फ्रेश रखता है। प्लस हमारा फ्रिज इसमें हाइजीन भी रहता है। नेक्स्ट हम बात करें इसका इन्वर्टर टेक्नोलॉजी। इसके अंदर कंपनी हमको इन्वर्टर कंप्रेसर प्रोवाइड करती है। इन्वर्टर टेक्नोलॉजी का हमको ये बेनिफिट है कि इसके अंदर एनर्जी कंजप्शन बिल्कुल लेस हो जाता है। प्लस हम इसको होम इन्वर्टर पर भी ऑपरेट कर सकते हैं। नेक्स्ट हम बात करें इसके सेल्फ़ की, तो इसमें कंपनी हमें टफन ग्लास का सेल्फ़ देती है, जिसमें हम सपोज दैट हमने कुछ लिक्विड फॉर्म में स्टोर रखा हुआ है फ्रिज के ऊपर और बाई चांस अगर वो फैल जाए तो हमारा पूरा फ्रिज इससे गंदा नहीं होता। सिर्फ एक ही ग्लास गंदा होता है जिसको हम निकाल के धो के साफ़ करके फिर से वहीं के भी लगा सकते हैं। तो ये जो ग्लास है ये हमारा अनब्रेकेबल भी रहता है। इस पर हम 100 kg तक का वेट अगर लोड भी करेंगे तो ये हमारा आसानी से टूटता भी नहीं है। प्लस हम बात करें इसके वेजिटेबल बॉक्स की, तो इसका जो वेजिटेबल बॉक्स है वो कंपटीशन ब्रांड से बड़ा है, जिसकी कैपेसिटी 35 लीटर कैपेसिटी के साथ में आता है ये। नेक्स्ट हम बात करें इसकी बॉडी की। इसकी जो बॉडी है वो एंटी रस्टिंग बॉडी है, जो कि जंग वगैरह नहीं लगती। नेक्स्ट हम बात करें इसके डोर में जो गास्केट आती है, वो गास्केट जो है वो एंटी बैक्टीरियल गास्केट है, जिसको आप निकाल के धो के साफ़ करके फिर से वहीं के वहीं लगा सकते हैं। स्टेबलाइजर फ्री ऑपरेशन के साथ में आता है हमारा ये फ्रिज, हमें इसके अंदर स्टेबलाइजर भी नहीं लगाना पड़ता। नेक्स्ट हम इसके वारंटी की बात करें तो हमको इसके अंदर 12 ईयर कंप्रेसर की वारंटी प्रोवाइड करती है कंपनी, प्लस 2 ईयर कंप्लीट फ्रिज की वारंटी प्रोवाइड करती है। नाउ फ्रेंड्स, थैंक यू।